भाई जल्दी बचा लो, फोन मर रहा है। अभी अरे भाई लेट ले आए, ये तो आईसीयू पेशेंट है। पैसा ही पैसा होगा। प्रोसेसर इतना स्लो, टाइपिंग करो 2025 में, रिप्लाई आए 2027 में। बैटरी का हाल तो और भी बुरा है, देख लगता है 9 महीने का हो गया है। फोन ठीक हो जाएगा पर एक कंडीशन है, अभी 2 दिन के लिए मेरी बेटी की शादी में डीजे बन जा।